فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس إن الله يقول لكم مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر قبل أن تدعوا فلا أجيب لكم وتسألوني فلا أعطيكم وتستنصروني فلا أنصركم أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم صدر جلسہ، حضرات علماء کرام، اصلاح معاشرہ جمعیت علماء ہند کی تمام تر تحریکوں اور لائحہ عمل کے لیے ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے. اصلاح معاشرہ قرآن کا دیا ہوا ایک نام ہے، ایک کام ہے اور ایک تحریک ہے. سماج میں پھیلی ہوئی وہ برائیاں جو سماج کو ختم کرنے کے لیے کافی ہوتی ہیں، ان تمام تحریکوں کو قرآن و حدیث کی روشنی میں امت مسلمہ کو صحیح راستے پر لانے کے لیے اصلاح معاشرہ کیا جاتا ہے، اور جمعیت علماء اپنی تمام یونٹوں کو اس بات کی تاکید کرتی ہے کہ اصلاح معاشرہ کیا جائے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کیا جائے. یہ قرآن کا پیغام ہے، یہ امت مسلمہ کے وہ اوصاف ہیں جو اللہ رب العزت والجلال نے قرآن کریم کے اندر دیا ہے. اللہ نے فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء وبعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، کہ اللہ کے وحدانیت پر ایمان رکھنے والے مرد ہوں یا عورت، ان کے اوصاف قرآنی میں ایک اوصاف، ایک وصف یہ ہے کہ وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے ہیں. میں نے آپ کے سامنے ایک حدیث پڑھی ہے، اس حدیث کی راوی ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ. وہ فرماتی ہیں کہ ایک موقع پر اللہ کے نبی گھر میں تشریف لائے، آپ کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں تھی، آپ کے چہرے پر خوشی کے آثار نہیں تھے بلکہ غم کے آثار تھے، میں گھبرا گئی. آپ نے وضو کیا، وضو کر کے مسجد میں چلے گئے اور منبر پر جا کر بیٹھ گئے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے دروازے پر کھڑے ہو کر کے کان لگا کر کے سنا، آپ نے منبر پر چڑھ کر کے فرمایا یا ایہا الناس، اے لوگوں، ان اللہ یقول لکم مروا بالمعروف ونہوا عن المنکر، اے لوگوں، اللہ رب العزت والجلال تمہیں حکم کرتے ہیں کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرو، قبل اس کے کہ تم اللہ سے دعائیں مانگو اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول نہ کرے. اس وقت کے آنے سے پہلے تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرو جب تم اللہ سے فریاد کرو اور اللہ تمہاری فریاد کو نہ سنے، اللہ سے تم مدد طلب کرو اور اللہ تمہاری مدد نہ کرے. اس سے پہلے تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرو اگر یہ چاہتے ہو کہ اللہ رب العزت والجلال کی رحمت اور اللہ رب العزت کی مدد تمہارے درمیان آئے، تمہاری زندگی کے اندر آئے. تو اے لوگوں، علماء، خطبہ، ائمہ اور قوم کے اور برادریوں کے بڑے اور سرداروں سے اللہ کا حکم ہے کہ تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرو، اچھائیوں کا سماج میں حکم کرو اور سماج میں پیدا ہونے والی برائیوں سے روکتے رہو. اور یاد رکھو، اصلاح معاشرہ اس کا نام نہیں ہے کہ آپ کھڑے ہو کر کے صرف نکاح اور برات کے بارے میں آپ تاکید کریں، بلکہ اصلاح معاشرہ کے سلسلے میں وہ تمام چیزیں ہیں جو اسلام کی پانچ بنیادیں اور ستون ہیں. فرماتے کہ عقائد سے بتاؤ، عقائد کے بارے میں محنت کرو اور لوگوں کو بتاؤ کہ ہمارے عقیدے کیا ہونے چاہیے، لوگوں کو بتاؤ
कि हमारी इबादत कैसी होनी चाहिए, लोगों को बताओ हमारे अखलाक मामलात मुआशरत हमारे कैसे होनी चाहिए, तब जाकर के समाज में सुधार पैदा होगा। और अगर हम सब हाथ पे हाथ धरे बैठे रहे, जमीयत उलमा ए हिंद और उसके जिम्मेदारान आप पर बार बार तवज्जो दिलाते रहे और आप अपने मदरसों में अपनी मस्जिदों में बंद होकर के बैठ जाएं, और याद रखिए आपका ये बैठना हमें वहां तक पहुंचा देगा जो आज इर्तिदाद की लहर हम अपनी बच्चियों के अंदर देख रहे हैं। और याद रखिए, मैं आपको तवज्जो दिलाना चाहता हूं कि हमारे अगर कोई मुसलमान बेनमाजी है, अगर कोई मुसलमान रोजा नहीं रखता और सारी बुराइयां उसके अंदर हैं, मैं उस पर मेहनत करूं, आप मेहनत करें, वो महीने में साल में 40 दिन में 4 महीने में वो रास्ते पर आ सकता है, लेकिन मेरी समाज की वो बुराइयां जो आज हमारे नौजवानों के जिंदगी के अंदर जन्म ले चुकी हैं, वो नशा, वो शराब, इसमें चर्स, गांजा, अफीम, डोडा, इंजेक्शन, सिरप, गोलियां, इन तमाम चीजों को, ये वो चीजें हैं जो लत पड़ गई हैं, जो मौत के दहाने पर कब्र में ले जाकर के उनका साथ छोड़ेंगी, उससे पहले नहीं छोड़ सकती। इसलिए मेरे भाइयों, खड़े हो जाओ और जो ये काम कर रहे हैं समाज में, उनके हाथ को पकड़ो, उनको रोको, उनकी ठोड़ी में हाथ डालो, उनकी रात और दिन की जिंदगी पर निगाह रखो कि कौन बच्चे हमारे जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, कौन नशा कर रहा है, कौन नशे को बेच रहा है, कौन नशे को आगे बढ़ा रहा है, उनके हाथ को पकड़ो, उनको अगर वो नहीं मानते तो उनका वॉकआउट करो और उनके खाने पीने, उनके मरने जीने में शरीक होना बंद करो। अगर नहीं करोगे तो याद रखिए ये बुराइयां यहां नहीं रुकेंगी, कल उनके घर में है, कल को आपके घरों में आएगी, आप 8-8 आंसू रोएंगे, कोई पूछने वाला नहीं रहेगा। इस्लाह मुआशरा आपको ये पैगाम देता है कि आप अपने गलियों मोहल्लों और गांव और देहातों में जाकर के इस्लाह मुआशरा का निजाम बनाएं, उसी तरीके पर जो जमीयत उलमाए हिंद ने आपको निजाम दिया है। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल जज़ाकल्लाहु खैरा। इसके बाद मैं हजरत मौलाना मुफ्ती इस्माइल साहब, रुकन आमिला जमीयत उलमाए हिंद व रुकन मजलिस शूरा दार उलूम देवबंद से दरख्वास्त करूँगा कि अपने ख्याल से हमको मुस्तफीज फरमाएं, वक्त का ख्याल रखें, इख्तिसार के साथ अपनी बात पेश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। किसी शायर ने कहा है कि तुमने चाहा ही नहीं हालात बदल सकते थे, मेरे आंसू तेरी आंखों से निकल सकते थे, दो कदम साथ मेरे चल के तो देखा होता, खुद बखुद तेरे ख्यालात बदल सकते थे। तुम तो ठहरे ही रहे झील के पानी की तरह, दरिया होते तो बहुत दूर निकल सकते थे, तुमने अल्फाज की तासीर को परखा ही नहीं, नर्म लहजे से तो पत्थर भी पिघल सकते थे। सदर मोहतरम, उलमाए किराम, मुल्क भर से तशरीफ लाए हुए मजलिस मुंतजमा के अराकीन और मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, जमीयत उलमा का ये इजलास आम एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब मुल्क में बसने वाली तमाम कौमों को सहारे की ज़रूरत है, मुल्क में बसने वाली तमाम आवाम को आपकी रहनुमाई की ज़रूरत है। जमीयत उलमा ये किसी एक जमात का नाम नहीं है, ये एक तहरीक है जिसका क़याम 1919 में बाज़ाब्ता अमल में आया था, लेकिन उलमा की ये जमात
हिंदुस्तान की गुलामी को देखकर इस मुल्क की आजादी के लिए 1803 से जद्दोजहद और कोशिश कर रही थी और एक लंबा जमाना कुर्बानियों के साथ गुजारा। एक लंबा अरसा गुजरने के बाद जब इस बात का एहसास हुआ कि मुल्क में बसने वाली दूसरी कौमों और बिरादरियों को जब तक हम साथ नहीं लेंगे उस वक्त तक देश की आजादी मुश्किल होगी, जमीयत उलमा ने इस मुल्क की आजादी के लिए जो कुर्बानियां दी हैं वो तारीख के औराक पर आब जर से लिखने के काबिल है। कहते हैं कि जादू वो जो सर चढ़ करके बोले। अगर किसी का जमीर जिंदा है और मुल्क की तारीख को अगर वो बयान करेगा तो मुसलमानों की और खास तौर पर उलमा की कुर्बानियों को कभी भी नजरअंदाज नहीं कर सकता, उसे एतराफ करना ही होगा। जमीयत उलमा ने हमेशा ऐसे वक्त में जब मुल्क व मिल्लत को सहारे की और रहनुमाई की जरूरत थी इजलास का इनेकाद करके मुल्क को एक राह दिखाने की कोशिश की है। आज इस वक्त आप मुल्क के गोशों गोशों से तशरीफ लाए हैं, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक। आज जो हजरात अरकान मरकजिया जमीयत उलमा की दावत पर आज बंबई के आजाद मैदान में जमा है, आपको सदर मुहतरम की तरफ से जो पैगाम दिया जाएगा उसे आप अमानत समझें और उसे ले जा करके अपने अपने इलाकों के अंदर आम करने की कोशिश करें और जो पैगाम आपको दिया जाएगा उस पर दिलो जान से अमल करके मिल्लत इस्लामिया के साथ साथ मुल्क में बसने वालों की रहनुमाई और उनके सहारे का काम करें। मैं ज्यादा वक्त आपके दरमियान हायल नहीं रहना चाहता, लेकिन आपको ये बताना चाहता हूँ कि पूरे मुल्क में आज जिस तरह के हालात हैं, हम ही नहीं आज इस रुए देश में जितने लोग जितनी बिरादरियां कौमें और सियासी तंजीमें जमातें और जितनी भी मजहबी तंजीमें हैं सभी परेशान हैं। आज इस वक्त जरूरत इस बात की है कि मुल्क की जमहूरियत को बाकी रखने के लिए मुल्क में प्यार मोहब्बत और मुल्क में भाईचारगी बाकी रहे, उसके लिए हम सब की ये जिम्मेदारी है कि हम मिलजुल करके कोशिश करें और मुल्क के कानून संविधान यहाँ की जमहूरियत सेकुलरिज्म और आपस के भाईचारे और प्यार मोहब्बत को बाकी रखने के लिए हमसे जो मुमकिन हो वो कुर्बानी देने से दरेग ना करें। मैं वक्त कम है इस बात का एहसास करते हुए अपनी बात खत्म करूंगा, लेकिन ये कहना चाहूंगा कि मायूस होने की जरूरत नहीं है। हदीस पाक में आता है इन्ना कुलूब इबादिल्लाह बैना इस्बाईर रहमान युकल्लिबुहा कैफ यशा। हमारे मामलात अच्छे होने चाहिए। इस्लाह मुआशरा के उन्वान से या मौलाना अशद रशीदी साहब ने जो पैगाम दिया है कि अपने अखलाक इतने बेहतर करो कि लोग उसका एतराफ करें और उस एतराफ के साथ मुल्क के अंदर भाईचारा आम हो और जो प्यार और मोहब्बत की फिजा माजी में थी वो दोबारा कायम हो, उसके लिए हम अपना जो हिस्सा इस मुल्क की भलाई के लिए मुल्क के आवाम में प्यार मोहब्बत पैदा करने के लिए दे सकते हो दे। बहुत मुमकिन है हमारा ये इजलास इंशाअल्लाह अपने मकसद में कामयाब होगा और सदर मोहतरम और जमीयत उलमा का जो पैगाम है वो मुल्क के कोने कोने तक पहुंचेगा और इंशाअल्लाह हमारी कोशिश बार आवर होगी और जिस मकसद के लिए जमीयत उलमा का कयाम अमल में आया था और जमीयत उलमा अपने अकाबरीन की राह पर चलते हुए जो कोशिश कर रही है इंशाअल्लाह वो सब बार आवर होगी। व आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हमारे मेज़बानों और मोहसिनों में शहर बम्बई में एक नाम बहुत मारूफ है, बशीर मूसा पटेल साहब। मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा वो दो चार मिनट में अपने एहसास और जज्बात का इजहार फरमाएं। वो हजरत को इस्तकबाल करना चाहते हैं, अपने उनके कलिमात
माजरत कर रहे हैं, आ रहे हैं, ले आइए उनके खुदाम जल्दी से। ये पर्चे वाले कहे बसीरत वाले, ये हफ्त रोजा बसीरत के मुदीर साहब कहा है, तशरीफ लाए। ये हफ्त रोजा बसीरत है, इसका खास जमीयत उलमा का नंबर है, हजरत सदर मोहतरम के हाथों इसका इजरा हो रहा है। नहमदु व नसल्लि अला रसूल करीम, अम्मा बाद। इज्जत माब किबला मोहतरम, हिंदुस्तान के मुसलमानों की फिक्र को बेदार करने वाले ऐसी अजीम शान हस्तियां बैठी है जिसका नाम है सैयद अरशद मदनी साहब। आप लोगों का सबका शुक्रगुजार हूं कि हिंदुस्तान के कोने कोने से एक दर्स, एक सबक, एक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जिस बेचैनी से इन इंसानों के लिए आए और दीन हक का कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जो पैगाम दिया है हमारे सरकार ने, लेकिन आज हमें दुख है कि हर घर के अंदर तकरीबन देखा जाए तो माँ बाप की इज्जत नहीं है, नशा करते हैं, कॉलेजों में नशा करते हैं, मदरसों में जो जाते हैं वो दीन सीखते हैं। आज हमारे हर घर के अंदर बेनमाजी का माहौल है। खुदा के बंदो, आप जैसे जो सबक दिया है, इतनी बड़ी कुर्बानी दे के हजरत सैयद अरशद मदनी साहब बेचारे वहां से यहाँ तक इस देश की फिक्र के अंदर इन नौजवानों की फिक्र के लिए एक सबक दिया है। मैं ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहता हूँ, और ये जो कुर्बानी दी है महाराष्ट्र के सदर साहब ने, जमीयतुल उलमा के उनके साथियों ने, अल्लाह इनको बेहद जजाए खैर दे। और एक सबक और इन्होंने दिया है, कुन तुम खैरा उम्मतीन, और उसके अंदर नहीं अनिल मुनकर की जो बात बड़े हमारे मोहतरम मौलाना साहब ने बताई, इसके ऊपर अगर हम अमल नहीं करेंगे तो हम बर्बाद हो जाएंगे। हमें अल्लाह की रस्वी को मजबूती से पकड़ना है, अल्लाह के नबी के अहकाम पे चलना है तो ही हम तरक्की करेंगे। एक दूसरे को गाली देना, गीबत देना, किसी का हक मार देना, फसाद करना, इस मुल्क के लिए, अमन के लिए जो कदम उठाया है चाहे कोई भी हो, लेकिन ये हिंदू हो चाहे मुसलमान, चाहे कोई भी कौम का हो, उससे मोहब्बत करे, अपने पड़ोसियों का हक अदा करे, ये नहीं कि इससे झगड़ा करे। मैं ज्यादा वक्त न लेते हुए आप तमाम लोगों का, जर्नलिस्ट का, पुलिस का शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने कुर्बानी दे के, हम सब दुआगो हैं कि हजरत ने जो नसीहत की है इसको अमल करे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मुझे जो मौका दिया जमीयत वालों ने, मैं शुक्रगुजार हूँ। इस अहम इजलास की सबसे अहम और आखिरी कड़ी है सदर मोहतरम दामत बरकातुहुम का कलीदी खिताब। हम उस खिताब से पहले आप तमाम हजरात का, अपने तमाम अराकीन मुंतजमा का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं जो हजरात हमारी दावत पर तशरीफ लाए, और जैसे जिनको दावत दी गई थी वो नहीं आ सके अपने पैगामात और माजरत भेजे, उनके भी शुक्रगुजार हैं। इसी तरह से यहाँ के पुलिस कमिश्नर साहब का, एडिशनल कमिश्नर साहब के, और इन सिक्योरिटी वालों के, और इन पुलिस अहलकारों के जिन्होंने हमको एक बेहतरीन माहौल बना करके दिया जिसमें हमने सुकून से नमाज अदा की और अपना प्रोग्राम चलाया। आप तो 2-3 घंटे में यहाँ आके रुख्सत हो जाएंगे, लेकिन इस पिंडाल लगाने में, मैदान को तैयार करने में, लाइटें लगाने में, स्टेज सजाने में कई रोज से मेहनत हो रही थी। यहाँ जितनी छोटी छोटी तंजीमें हैं जिनमें खेल की मशक होती रहती है, इन सारे लोगों ने बड़े मोहब्बत का बर्ताव किया और बड़ा तआवुन किया, तो आज हमारे जलसा यहाँ मुनक़िद हो सका है। हम सब का फर्दन शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह ताला इस प्यार और मोहब्बत को, भाईचारा को बाकी रखे, और इससे हमको आपस में मिलजुल करके रहने की तौफीक अता फरमाए। अब मैं दरख्वास्त करता हूँ सदर मोहतरम से खुतबे सदारत इरशाद फरमाए। हजरत के खिताब के बाद दुआ होगी और जलसा मुकम्मल हो जाएगा, यहीं ईशा की नमाज भी होगी। بسم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد علماء الكرام شہر کی مقتدر شخصیتیں اس جلسے میں شریک ہونے والے خاص طور پر صوبہ مہاراشٹر کے جمعیت کے ورکرز اور دور دراز سے آئے ہوئے جمعیت علماء کی جنرل باڈی کے ممبران جمعیت علماء کی جنرل باڈی کا اجلاس دو دن سے چل رہا تھا ملک کے مختلف حالات عالم عرب کے حالات یوکرین کے جنگ کے اندر پیدا ہونے والی صورت ان تمام چیزوں کے اوپر سیر حاصل بحث کی گئی تجاویز کو پاس کیا گیا جمعیت علماء ہند کوئی سیاسی پارٹی نہیں ہے ملک کے اندر کرسی اقتدار پر کون آ کر بیٹھا اور کس کو اقتدار کی کرسی سے اٹھا کر باہر کر دیا گیا جمعیت علماء ہند کو اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا نہ ہم خود الیکشن لڑتے ہیں اور نہ الیکشن لڑنے والوں کے لیے پرچار کرتے ہیں لیکن ملک ہمارا ہے ہم ہمیشہ سے اس ملک میں رہتے چلے آئے ہیں ہمارے آبا و اجداد ہمیشہ سے اسی ملک میں رہتے ہیں ہمیں اپنے اس ملک سے تعلق ہے محبت ہے ہم اس ملک کو پھلتا پھولتا امن و امان اور پیار و محبت کا گہوارہ دیکھنا چاہتے ہیں اور ہمارے اکابر جمعیت علماء ہند پہلے دن سے اس کے لیے کوشش کرتی رہی ہے ہم بھی ان کے نقش قدم پر چل کر برابر اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں ملک کی آزادی سے پہلے انگریز کی غلامی کی زنجیر کو توڑنے کے لیے علماء تقریباً 150 سال تک کوشش کرتے رہے مرتے رہے پھانسی کے پھندے اپنے گلوں کے اندر ڈلواتے رہے لیکن 150 سال تک ان کی ہمت اور جرأت برابر اپنی جگہ کے اوپر قائم رہی ایک کے بعد دوسرا دوسرے کے بعد تیسرا تیسرے کے بعد چوتھا برابر مارکہ قائم کرتے رہے میدان میں لڑتے رہے مرتے رہے مارتے رہے
बिरादरान वतन को साथ लिया। जब बिल्कुल इब्तदा में 1803 से उलमा ने मदरसों को छोड़कर मैदान में आकर इंग्रेज के हुकूमत ईस्ट इंडिया कंपनी की मुखालफत की थी, वो दौर बहुत सख्त दौर था। तन्हा मैदान के अंदर सिर्फ और सिर्फ उलमा थे जिन्होंने ऐलान किया कि इंग्रेज की गुलामी हराम है। लेकिन सन 1831 में जब बालाकोट के मैदान में शिकस्त का सामना हुआ तो उन्होंने बिरादरान वतन को साथ लिया। उनके अंदर मुल्क को आजाद करने का कराने का शऊर पैदा किया। यहां तक के 1857 का मारका हुआ जिसमें हिंदू और मुसलमान दोनों शरीक थे, वहां भी शिकस्त हुई। फिर 1880 से लेकर 85 तक कांग्रेस का वजूद हुआ। हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह से एक फतवा लिया गया, पूछा गया कि गैर मुस्लिमों की एक जमात कायम हुई है कांग्रेस, मुसलमान जो तकरीबन 80 साल से मुल्क की आजादी के लिए कुर्बानी दे रहे हैं, क्या मुसलमानों को हिंदुओं के साथ इश्तराक करके मुल्क की आजादी के लिए उनको साथ लिया जाए और उसमें शिरकत की जाए। हजरत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह का फतवा आज भी मौजूद है। उन्होंने फरमाया कि अगर दीन और शरीयत की कोई मुखालफत नहीं होती तो मुसलमान का हिंदुओं के साथ इश्तराक अमल जायज है। चुनाचे कांग्रेस में दाखिल हुए। कांग्रेस का बुनियादी मकसद उस वक्त सिर्फ यह था कि 1831 और 1857 में जो दो जंगें हो गई हैं अंग्रेजी हुकूमत के साथ और जो अंग्रेजी हुकूमत मलके बरतानिया से लेकर यहां तक जो हिंदुस्तानियों के खिलाफ एक जहन बन गया है, उस जहन को बदला जाए। मुल्क की आजादी उनके सामने नहीं थी। आप अगर तारीख को पढ़ेंगे सन 85 और 83 के अंदर जो बात कांग्रेस के जलसों में कही गई है वो मुल्क की आजादी की नहीं है, बल्कि वो सिर्फ इतनी बात है कि हमारे और मलिका बरतानिया की हुकूमत के दरमियान में जो गलत फहमियां पैदा हो गई हैं हम उनको दूर करना चाहते हैं। लेकिन कांग्रेस को इस नुक्ते नजर पर लाकर जमा करना कि नहीं, मुल्क की आजादी के लिए काम करना चाहिए, ये सिर्फ उन मुसलमानों का काम है जो हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के फतवे की बुनियाद पर कांग्रेस में घुसे और कांग्रेस के नुक्ते नजर को तब्दील कर दिया। बराबर ये चीज चलती रही और जमीयत उलमा अपना काम कांग्रेस के अंदर घुस कर करती रही। ये उलमा का किरदार है इस मुल्क की आजादी के लिए। लेकिन कोई प्लेटफार्म उलमा का ऐसा नहीं था कि जिसके ऊपर दौड़ा जाए। यहां तक के
हजरत शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह जो आजादी वतन के लिए अंग्रेज की मुखालफत की आग उनके सीने के अंदर थी, उन्होंने प्रोग्राम बनाया कि हम शिमाली हिंदुस्तान से आजाद कबाइल से अपनी जमात को मुत्तहिद करके वहां से अंग्रेज के खिलाफ जंग करेंगे। और वहां करीब अफगानिस्तान था जो आजाद मुल्क था, हम उसकी मदद लेंगे। और तुर्की की खिलाफत इस्लामिया थी, उससे हम मदद लेंगे। एक मदरसे का आदमी ऐसा प्रोग्राम बनाकर मुल्क की आजादी के लिए काम करे, ये बड़ी अजीब और गरीब चीज थी। कोई प्लेटफॉर्म नहीं था, तन्हा एक आदमी अपने हजारों शागिर्दों के साथ मुल्क के बाहर रह करके अपने मुल्क की आजादी के लिए काम करे, ये बड़ी अजीब और गरीब चीज थी। अंग्रेज गाफिल नहीं था, मौलाना ने इसके लिए सफर किया। सऊदी अरब अब बन गया, उस वक्त सऊदी अरब नहीं था, हिजाज मुकद्दस गए, तुर्की हुकूमत से मदद की बात की, लेकिन वहीं उनको गिरफ्तार कर लिया गया और माल्टा की जेल में अपने चार साथियों के साथ भेजा गया। वहां तकरीबन पौने चार साल जेल में रहे। जब आने की बात शोहरत में आई कि अब वो कैद बामशक्कत खत्म होने वाली है, उनके इशारे से हिंदुस्तान के अंदर अभी वो जेल में थे। सन 1919 के अंदर जमीयत उलमा की बुनियाद रखी गई, अभी तक आए नहीं थे। सन 1920 में हजरत तशरीफ लाए और यहां आकर के वो फौरन इस प्लेटफॉर्म के ऊपर दौड़ने लगे। जमीयत उलमाए हिंद का दिल्ली के अंदर जलसा हुआ, उसमें हजरत शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह को पहला सदर बनाया गया। उनके दिल के अंदर ऐसी आग थी अंग्रेज की मुखालफत की, जिसने इस मुल्क के सब बसने वालों को गुलाम बना लिया था, कि उस आग के थमने का नाम नहीं था। वो बराबर लड़ते रहे, यहां तक कि इस दुनिया से चले गए। उनके बाद उनके शागिर्दों ने जमीयत उलमा को उठाया और वो इंतहाई कुव्वत के साथ मैदान के अंदर उतरे, जेल जाते रहे। मौलाना मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब उनके शागिर्द थे, मौलाना मदनी उनके शागिर्द थे, मौलाना अहमद अली लाहौरी उनके शागिर्द थे। इन लोगों ने उठाया और उठाकर मुल्क की आजादी के लिए चले। बार बार जेल जाते रहे, कमोबेश अपनी 80 साल जिंदगी में 10 साल अंग्रेज की जेलों के अंदर गुजारा। क्यों? अपने इख्तदार के लिए नहीं, कुर्सी इख्तदार पर बैठने के लिए नहीं, बल्कि अपने मुल्क को आजाद कराने के लिए। जैसे जैसे मुल्क की आजादी करीब आती थी और ये मालूम होता था कि अंग्रेज भारत की सरजमीन के ऊपर नहीं रह पाएगा, वैसे ही वैसे वो कांग्रेस के लीडर महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू जमीयत उलमाए हिंद के प्लेटफॉर्म से उनसे बार बार पूछा जाता था कि हमें ये यकीन दिलाओ कि मुल्क आजाद होगा तो मुल्क का दस्तूर सेकुलर दस्तूर होगा, जिसके अंदर अगरचे हिंदू मुल्क की अक्सरियत है लेकिन हर अकलियत को अपनी मजहबी आजादी के साथ जीने का हक होगा। और कांग्रेस की कयादत जो रात और दिन साथ साथ रहते थे मुल्क की आजादी में काम करने के लिए, प्रोग्रामों को बनाने के लिए,